हेलो नमस्कार। कैसे जानें कि कफ सिरप सूखी खांसी के लिए है या गीली खांसी के लिए? तो बहुत ही आसान है। जो गीली खांसी यानी बलगम वाली खांसी के लिए सिरप होता है उसमें ध्यान से आप देखेंगे तो यहाँ पर लिखा होगा एक्सपेक्टोरेंट और अधिकतम होता है गुइफेंसिन और ब्रोमहेक्सिन साल्ट, जो बलगम को पतला करके शरीर से बाहर निकालने का काम करते हैं। और सूखी खांसी में सिर्फ कफ सिरप या ड्राई कफ सिरप लिखा होता है। इसका साल्ट होता है डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन, जो सूखी खांसी में बहुत हद तक आराम देता है। तो जरूर जानें सूखी खांसी और बलगम वाली खांसी कफ सिरप में अंतर।